Let me share the screen with you first of all, and then we'll. These are the questions from the chapter that we just discussed, completed the revision of yesterday, right? That is Principles of Inheritance and Variations. Today you are having the revision test two. Two of the chapters were Molecular Bases and Principles of Inheritance. Okay. So ये हमारे पास directions हैं, same जो अभी तक हमने की हैं. Both assertion and reason are true. Reason is the correct explanation. Both assertion and reason are true, but reason is not the correct explanation of assertion. If assertion is true, but reason is false. If both assertion and reason are false. Okay. The answers from this now, Tushar. Tell me assertion. Mendel was successful in his hybridization. Is it true or false? Mem true. And his hybridization experiments of hybridization. Okay, true. Let's say true. Reason: garden pea proved ideal experimental material. True. And is it explaining the reason? Explains the first assertion also. Yes, ma'am. क्योंकि वो experiment ideal experimental material है, इसलिए वो successful हो पाया. So no, he is giving B. Mendel chose green plant for his experiments of the following advantages. Besides these features, garden pea being self-fertilized had pure lines due to natural fertilization for a number of years. Therefore, any variety used for pure was pure for the characters it carried. Mendel's success was mainly based on the fact that he considered a single character at one time. So successfully हुआ है. ये तो उसके साथ जा ही नहीं रहा है concept. मैम फिर ए ही होगा. ए ही होगा हाँ, क्योंकि ये थोड़ा ऑफ टॉपिक में चला गया. ये समझा रहा है कि जो मेंटल की सक्सेस है वो इसलिए थी क्योंकि वो एक करेक्टर की बात कर रहा था. ऊपर उसने बोला है कि वो सक्सेसफुल था हाइब्रिडाइजेशन में, तो ये तो आ रहा है. ठीक है. एंड गार्डन पी प्रूव द आइडियल एक्सपेरिमेंटल मटीरियल, ये भी आ रहा है. ठीक है. सो आंसर शुड बी ए, राइट? गुड. ओके, नेक्स्ट इज मेंटल यूज्ड True breeding pea lines for artificial pollination experiments for his genetic studies. Mem false. Why false? Mem artificial pollination thodna, mem self pollination thi. Self to natural thodna karaya, usne to artificial hi karaya. Usne to artificial hi karwaya na, artificial hybridization experiments. Okay, mem. And for several generations, अभी देखते हैं आंसर में. For several generations, a true breeding line shows the stable trait inheritance and expression. ये true है? लग रहा है. क्योंकि several generations के लिए वही stable ही आ रहा था trait inheritance. Ratios were same. अगर वो pure line से लिया जाए, ठीक है? Yes, both are true. है ना, तो इसीलिए उसकी ट्रू ब्रीडिंग पी एक्सपेरिमेंट्स भी जो है वो जेनेटिक स्टडीज के लिए चले और हेंस वो स्टेबल ट्रेट देता था. वो पहली वाली आपको स्टेटमेंट फॉल्स क्यों लगी थी? आपने क्या कहा था? एक्सपेरिमेंट आर्टिफिशियल, सॉरी आपने कहा सेल्फ पॉलिनेशन होता है, वो तो उसके नेचुरल कंडीशन में होता है ना पी में. पर यहाँ मेंडल की बात हो रही है कि मेंडल यूज ट्रू ब्रीडिंग पी लाइन्स फॉर आर्टिफिशियल एक्सपेरिमेंट. पॉलिनेशन टर्म यूज कर ली इसलिए शायद कंफ्यूज हो गया. It's pollination means it is like hybridization, artificial hybridization. Okay, right. Next is assertion. On true breeding lines, Mendel conducted cross pollination experiments. ये तो false है. हाँ, cross pollination experiments तो नहीं use किए थे इन्होंने. क्रॉस तो नहीं किए थे, वही सेम स्पीशी में लिया था. फॉल्स होना चाहिए, सी होना चाहिए ना. नहीं, डी. इफ बोथ आर फॉल्स, एसर्शन रीजन भी पढ़ो क्योंकि वहां पे रीजन कल्ला फॉल्स का आंसर नहीं है हमारे पास. कौन सा था? थर्ड वाला. हाँ, फॉर सेवरल जनरेशंस ट्रू ब्रीड लाइंस हैव स्टेबल ट्रेट इनहेरिटेंस. पर ये तो ट्रू है, तो ऐसी तो ऑप्शन ही नहीं है. यस मैम, है ना. इफ क्रॉस पॉलिनेशन थोड़ी कराई थी उसने. क्रॉस पॉलिनेशन से मेरे ख्याल से यहाँ कह रहा है कि क्रॉस पॉलिनेशन एक्सपेरिमेंट मींस कि उसने खुद दो डिफरेंट वैरायटीज तो ली है ना एटलीस्ट. जैसे एक पर्पल फ्लावर की व्हाइट फ्लावर से करवाई, टॉल की ड्वार्फ से करवाई. क्रॉस ही करवाया उसने, अपने में ही थोड़ा ना हो गया.
ना? अच्छा मैम F1 के बाद सेल्फिंग कराते हैं। अच्छा वही F1 के लिए भी, ठीक है फिर ये। हाँ। और ये क्या एक्सप्लेनेशन है कि नहीं है? यस मैम है मेरे ख्याल से, है ना? मेंडल का लग रहा है। पॉलिनेशन फॉर सेवरल जनरेशन ट्रू ब्रीड लाइंस आर स्टेबल, दे वर स्टेबल बिकॉज दे कंडक्टेड क्रॉस पॉलिनेशन एक्सपेरिमेंट, ट्रू ब्रीडिंग लाइंस, हाँ होना चाहिए। यस, क्योंकि दोनों में ट्रू ब्रीडिंग लाइंस की बात कर रहे हैं। ठीक है, ओके। नेक्स्ट इज एसर्शन, क्रॉस ऑफ F1 इंडिविजुअल विद रिसेसिव होमोजाइगस पेरेंट इज अ टेस्ट क्रॉस, यस और नो? मैम हेटरोजाइगस के साथ होता है। अरे हेटरोजाइगस तो वो आ रहा है ना ऑफस्प्रिंग F1 का, जब हम होमोजाइगस पेरेंट से क्रॉस करवाएं वो हमेशा टेस्ट क्रॉस होता है। इंडिविजुअल कोई भी हो, F1 का इंडिविजुअल कोई भी हो, लेकिन आप उसको क्रॉस करवा रहे हो होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट से, ठीक है, तो वो टेस्ट क्रॉस होता है। हाँ ठीक है। नेक्स्ट इज रीजन, नो रिसेसिव इंडिविजुअल आर ऑब्टेंड इन द मोनो हाइब्रिड टेस्ट क्रॉस प्रोजेनी, ऐसा तो नहीं है F2 में तो जाएगा, मिलता है 1:1 में। हाँ इसने मेंशन नहीं किया कि कौन सी प्रोजेनी, मोनो हाइब्रिड, अच्छा टेस्ट लिखा है मैम रिसेसिव, टेस्ट क्रॉस, नहीं नहीं रीजन लिखा है नो रिसेसिव इंडिविजुअल आर ऑब्टेंड इन द मोनो हाइब्रिड टेस्ट क्रॉस प्रोजेनी, फॉल्स है ये, मिलते ही है, क्यों फॉल्स क्यों? टेस्ट क्रॉस में सिंगल टीटी का क्रॉस करो, देखो कैपिटल डी स्मॉल टी का क्रॉस करो, स्मॉल डी से तो स्मॉल टी ऑब्टेन होगा ही, नहीं? यस मैम ट्रू है। और ये रीजन है कि नहीं? रीजन ही फॉल्स, नो, हाँ रीजन फॉल्स हो गया हमारा, रीजन फॉल्स कहाँ है? सी आंसर होना चाहिए, असर्शन ट्रू रीजन फॉल्स, है ना, क्योंकि यहाँ उसको कह रहा है कि नो रिसेसिव इंडिविजुअल, समझ आया आपको तुषार? हाँ सी, ओके मैम ठीक है, क्योंकि फर्स्ट में उसने बोला कि F1 इंडिविजुअल्स टेस्ट क्रॉस में होमोजाइगस पेरेंट से अगर हम करवाएं होमोजाइगस रिसेसिव से तो वो टेस्ट क्रॉस है, यस। और सेकंड में वो कह रहा है कि जो टेस्ट क्रॉस की प्रोजेनी आती है उसमें कोई रिसेसिव इंडिविजुअल नहीं होता, रादर वो इक्वल आता है। एक बार आंसर खोलना है, एक बार आंसर खोलना मैम, आंसर किसका, इसका फोर्थ का? हाँ देखो 50-50 रेशियो में आते हैं ना, 1:1 रेशियो में आते हैं, ये आपको कंसेप्ट पता है टेस्ट क्रॉस का? यस मैम 1:1 तो पता था मैम, दोनों रेशो सेम होती हैं, जेनेटिक और सॉरी जीनोटिपिक और फेनोटिपिक दोनों सेम होती हैं, ठीक है 1:1 ओनली, ओके। नेक्स्ट इज, समझ आया तुषार? यस मैम। नेक्स्ट इज एसर्शन, सॉरी, द प्रोजेनी प्रोड्यूस्ड हैव बोथ द कैरेक्टर्स ऑफ पेरेंट्स, द प्रोजेनी प्रोड्यूस्ड हैव बोथ द कैरेक्टर्स ऑफ पेरेंट्स, बोथ द करेक्टर ट्रू ही होगा, दोनों करेक्टर्स आएंगे ना पेरेंट्स के प्रोजेनी में? यस मैम, ओके, बट इट इज नॉट ट्रू फॉर द F1 जनरेशन अगर हम उसकी देखें, बट करेक्टर्स तो है ही है, जीन तो आया ही है, एक्सप्रेस हुआ कि नहीं वो दूसरी बात है। रीजन, यस मैम, द प्रोसेस बाय विच करेक्टर्स पास फ्रॉम पेरेंट टू प्रोजेनी इज नोन एज इनहेरिटेंस, ट्रू? यस मैम, सो द रीजन ऑल्सो एक्सप्लेन्स assertion. यस मैम, क्योंकि क्योंकि इनहेरिटेंस प्रोसेस से ही वो कह रहा है कि करेक्टर्स आगे जाते हैं, और वो कहता है कि सारे ऑफस्प्रिंग्स में प्रोजेनी में होते भी हैं करेक्टर्स, तो ये एक्सप्लेन कर रहा है। अकॉर्डिंग टू मेंडेलियन इनहेरिटेंस जीन्स कम इन डिफरेंट वैरायटीज कॉल्ड एलील, सोमैटिक सेल्स कंटेन टू एलील्स विद वन एलील प्रोवाइडेड बाय ईच पेरेंट ऑफ एन ऑर्गेनिज्म, बोला है जीन्स कम इन डिफरेंट वराइटीज, तो एक्सप्लेन नहीं कर रहा, एक्सप्लेन कर तो रहा है क्योंकि पेरेंट्स से करेक्टर्स जाते yes, हैं प्रोजेनी में, इनहेरिटेंस कहते हैं उसको, इसीलिए वो प्रोजेनी में दोनों पेरेंट्स के करेक्टर्स होते हैं, तो बात तो सही जा रही है, ये फिर से बी बोल दिया।
The progeny produced have both the characters of parents. कोई और आइडिया आ रहा है माइंड में? बी क्यों बना मैम? नो मैम, आंसर तो मैम यही था। हाँ यही होना चाहिए, बट ऐसा है शायद कि वो डेफिनेशन दे रहा है, ऐसा तो कंसेप्ट नहीं होता वैसे कि वो डेफिनेशन है और वो उसका एक रिजल्ट बता रहा है, ऐसा तो नहीं होता होता, बट आई गेस ये सही है, ए होना चाहिए यहाँ पे भी। ठीक है, स्टिल फॉर द डाउटफुल क्वेश्चन ना यू राइट सेपरेटली। ठीक है, जहाँ हमारे कॉन्ट्रोवर्शियल आंसर्स आते हैं ना, तो एक बार अलग लिख लिया करो, तो हम उसको कहीं और दूसरी साइड से भी चेक कर सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन सारे साइड्स में सेम ही होते हैं और हो सकता है आंसर्स उन्होंने डिफरेंटली रिव्यू करे हो किसी ने। ठीक है, ये लिख लो, ये वाला सेशन रीजन लिख लो। ओके और मैम। हमारा एक और कंट्रोवर्शियल आया था, कौन सा था? ये लिख लिया आपने तुषार? यस मैम, लिख लिया मैम, स्क्रीनशॉट ले लिया मैम। ओके ओके राइट, वन सेकेंड, एक और हमारा कौन सा था, और कौन सा गलत आया था? ये पहले ही आया था ना? यस मैम, ए वाला हमने ए कहा था, इसका भी ले लो स्क्रीनशॉट, मुझे सेंड कर देना, फिर मैं इस पे थोड़ा सा दूसरी साइड्स में से देख के ना आपको आंसर। ओके मैम। ओके सिक्स्थ, द प्रोजेनी इन F2 जनरेशन ट्रेट्स वर आइडेंटिकल टू द पैरेंटल टाइप। सारी थोड़ी ना होती है आइडेंटिकल, दे वर आइडेंटिकल, थी आइडेंटिकल तो होंगी सारी आइडेंटिकल, मतलब जीनोटिपिकली फिनोटिपिकली कुछ स्पेसिफाई नहीं किया। दूसरा उसने बोला कि वो आइडेंटिकल होते पैरेंटल टाइप की, हाँ होते तो हैं, जैसे अभी टॉल ड्वार्फ का है तो 3:1 बनता है ना रेशो, तो वो वहीं से ही करेक्टर्स आए, है ना। द प्रोजेनी शो नो ब्लेंडिंग ऑफ ट्रेट्स, ये गलत है, ये तो फॉल्स है। हाँ ये फॉल्स है, ब्लेंडिंग तो हो रही है, कैपिटल टी स्मॉल टी हो रहा है, तो सेकेंड फॉल्स ऑफ सी होगा, सी होगा, सी होगा, सिक्स्थ ना सी Both the characters appear during the formation of F2 generation, so no blending occurs. What is blending of traits? एक सेकंड देखते हैं, चलो blending of traits किस पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहे हैं, blending of traits. Once in the body of the offspring, these elements direct the development of the traits. Female elements blend together. इसके हिसाब से तो ब्लेंडिंग यही है ना इन जेनेटिक्स। द एक्सप्रेशन इन ऑफस्प्रिंग ऑफ फिनोटिपिक कैरेक्टर्स इंटरमीडिएट, अच्छा ब्लेंडिंग का मतलब है इंटरमीडिएट बिटवीन दोज ऑफ द पेरेंट्स, जैसे वो अच्छा ये कोडोमिनेंस की बात कर रहे हैं, हां जैसे वो एंटरिनियम के अंदर है, कोडोमिनेंस है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस, इनकम्प्लीट डोमिनेंस, हां ठीक है, तो ये इंटरमीडिएट बिटवीन द टू पेरेंट्स की बात कर रहा है, तो दैट इज ब्लेंडिंग, यस, देन इट इज No blending of the traits is taking place, so इसलिए identical भी होते हैं, ठीक है, है ना? अगर blending हो जाए, तो वो non-identical हो जाएंगे, जैसे antirrhinium में, फिर सही है ये answer सही है, ठीक है? Okay. Assertion: genes pass from one generation to another. True. The unit of inheritance are genes. True. और ये हम कह सकते हैं सर, रीजन भी है, एक्सप्लेनेशन है, यस मैम, क्या है ये हमारे से उल्टा ही रीजन के, ये तो सही है मैम, ये तो सही है, ये तो सही है हमारा, जीन्स को ही तो यूनिट ऑफ इनहेरिटेंस कहते हैं, इनहेरिटेंस की वजह से तो आगे एक से दूसरी जनरेशन में जा रहा है वो, एक क्रोमोसोम्स को कह रहे हैं शायद, क्रोमोसोम्स कैरी जीन, अच्छा जीन्स पास फ्रॉम वन, ओके देखो एक छोटा सा वर्ड हमने मिसमैच कर दिया, जीन्स नहीं जाती हैं कल्ली, क्रोमोसोम्स जाते हैं, पर फिर तो सेशन फॉल्स हो जाना चाहिए इसके हिसाब से। क्रोमोसोम्स कैरी जीन दैट पासेस ऑन द ट्रेट्स ऑफ पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग ड्यूरिंग जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन, हाँ तो हमने भी तो यही बोला मैम, वो तो यही कह रहे कि assertion true है, ये reason भी true है, पर reason explain नहीं कर रहा, एक्सप्लेन नहीं कर रहा, पर एक्सप्लेन का उसने कुछ बताया तो है ही नहीं कि क्यों नहीं कर रहा, और yes, वो तो क्रोमोसोम के ऊपर चला गया कि क्रोमोसोम कैरी करता है जीन, तो इसके आंसर के हिसाब से तो assertion ही wrong बन रहा है। yes, अगर वो, हाँ, वो तो कॉन्ट्रोवर्स कर रहे हैं ना जीन पार्ट पे और क्रोमोसोम पार्ट पे, मुझे लगा कि जीन वर्ड से हमने क्रोमोसोम वर्ड उठा लिया, तो सॉरी क्रोमोसोम की जगह जीन उठा लिया, तो हमने कल स्टेटमेंट देख ली, जीन्स पास फ्रॉम वन जनरेशन टू अनदर, क्रोमोसोम कैरी जीन दैट पासेस ऑन द ट्रेट्स ऑफ द पेरेंट्स टू द ऑफस्प्रिंग ड्यूरिंग जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन,
सर ये भी ले लो एक स्क्रीनशॉट, मेरे हिसाब से इसका ए होना चाहिए। ले लिया मैं। ओके नेक्स्ट इज एसर्शन इन अ मोनोहाइब्रिड क्रॉस F1 जनरेशन इंडिकेट डोमिनेंट करेक्टर्स। यस मैम। डोमिनेंस अकर्स ओनली इन अ हेटरोजाइगस स्टेट। नो फॉल्स। हाँ तो फॉल्स ही होगा। शुक्र शुक्र सही हुआ हमारा। नहीं सही तो पहले भी हुए हैं। चलो एसर्शन। अच्छा आपका बच्चे मैंने एक चीज बतानी थी, टाइम इज ओवर नाउ। वन थिंग आई वांटेड टू टेल यू दैट योर सैंपल पेपर्स आर आउट एंड आई हैव शेयर्ड दोस सैंपल पेपर्स आल्सो। ओके आई शेयर्ड इट इन योर ग्रुप आल्सो एज वेल इन योर बायो ग्रुप एज वेल एज इन योर मेडिकल क्लास ग्रुप। ठीक है अब आज आपने अपना आज और कल में दो दिन में आप टाइम लगाइए। मंडे को हम उसका पूरा सैंपल पेपर डिस्कस करेंगे। ठीक है सैंपल पेपर वी विल बी डिस्कसिंग द सैंपल पेपर ऑन मंडे कम्प्लीटली। सो यू सॉल्व द होल सैंपल पेपर। इट इज हैविंग 60 क्वेश्चन आएगा। 60 क्वेश्चन है। आप अटेम्प्ट वाइज नहीं करेंगे, आप सारा करेंगे। ठीक है एंड मंडे को हम डिस्कस करेंगे। आज मैं प्रैक्टिकल में भी अनाउंस करूंगी। सो प्रैक्टिकल इंस्ट्रक्शन एक मैंने भेजी है, थोड़ी सी को पढ़ देना आने से पहले। ठीक है चलो थैंक यू सो मच। गुड बाय। हैव अ ग्रेट डे।